तो भाई आज अपने साथ देख लो भाई कौन सा फ़ोन है, पोको M3 Pro 5G। तो भाई आज आपको क्या बताने वाला हूँ, देख लो भाई इसमें भाई क्या प्रॉब्लम है। देख लो इसका भाई लो इनकमिंग साउंड की प्रॉब्लम है, आपको दिखा दे रहा हूँ। तो भाई लो इनकमिंग साउंड की प्रॉब्लम क्यों जनरेट हुई है आपको बता दे रहा। देख लो भाई इसके जो यहाँ पे आपको होल्स दिख रहे हैं ना भाई, होल्स की वजह से हुई है। तो बता दे ऐसा क्यों हुआ है, क्योंकि भाई फ़ोन रेगुलर यूज़ करते करते में ना डस्ट जाते रहता है। तो ये जगह पे भाई जो डस्ट है ना, अच्छे से आप देखोगे ना भाई, काफ़ी सारे जो जो यहाँ पे होल्स है वो क्लियर नहीं है। तो आपको क्या करना है, बहुत ही सिंपल तरीके से मैं आपको बता रहा हूँ। तो भाई इसके लिए एक सूखा ड्राई ब्रश लेना है। तो भाई आपको मॉडल भी दिखा दो, एक्चुअली ये लेमिनेशन किया हुआ है। और आपको इसको टेढ़े करके ऐसे मैंने ऐसे फ़ोन को ऐसे क्रॉस कर लेना है और ऐसे करके तीसरा करके ऐसे रब करना है। और इसको कम से कम 4 से 5 मिनट तक अच्छी तरीके से क्लीन करना है, जब तक यहाँ के होल्स क्लियर नहीं होते। और लो इनकमिंग साउंड की प्रॉब्लम 201% इसकी सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। तो ये मैंने क्या ऐसा ट्राई करके देखो। फिलहाल इसका मैंने को जो सॉल्यूशन है मैंने इसका कर दिया है। और ये जो वीडियो है खाली इनकमिंग साउंड के लिए। अगर आपको चाहते हो कि भाई नीचे के स्पीकर का भी सॉल्यूशन दिखाऊं, तो नीचे का स्पीकर का भी सॉल्यूशन दिखाता हूं। भाई नीचे का स्पीकर भी देख लो भाई, काफ़ी डस्टी है और स्पीकर साउंड भी काफ़ी क्रैक कर रही है। तो क्रैकिंग साउंड भी इसकी काफ़ी जल्दी सॉल्व हो जाती है। तो मैं आपको सॉल्यूशन दिखाता हूँ।